السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون حاضرین جمعہ دین اسلامی بھائیو بزرگو نوجوان ساتھیو ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اس احکم الحاکمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جو سارے جہان کا مربی و پالنہار ہے بعدہ درود و سلام کے سوغات نازل ہوں تمام انبیاء پر بالخصوص ہمارے آقا نامدار تاجدار مدنی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضرین جمعہ میرے پیارے بھائیوں اللہ رب العزت کی ہاں ایسے انسان کو ایسے آدمی کو سعادت مندی سرخروی وہ کامیابی نہیں مل سکتی ہے جو جذبات میں آ کر کبھی دین کو اپنا لے اور کبھی دین کو خیر باب کہہ دی کبھی اس کے اندر ایمان کی لہر دوڑی تو نماز پڑھ لی کبھی نفاق کا غلبہ ہوا تو نماز چھوڑ دی رمضان کا مہینہ آیا تو دین کی طرف راغب ہو گیا دین کو اپنا لیا پنجوختہ نمازی بن گیا قرآن مجید کی تلاوت کرنے لگا دیگر نیکیوں کے کام کرنے لگا جو ہی رمضان کا مہینہ ختم ہوا تو دین کو نظر انداز کر دیا نمازیں پڑھنا چھوڑ دیا قرآن مجید کی تلاوت کرنا چھوڑ دیا دیگر نیکیوں کے کام کرنا چھوڑ دیا کبھی ایمان میں جوش پیدا ہوا تو تہجد کی نماز پڑھنا شروع کر دیا کبھی نفس پر شیطان غالب ہوا تو فرض نمازیں پڑھنا بھی چھوڑ دیا کبھی سر سے پاؤں تک چہرہ مہرہ وضاقتہ لباس حجامت سب کچھ ایسا اپنا لیا کہ چلتا پھرتا اسلام نظر آنے لگا پکا سچا مسلمان نظر آنے لگا اور کبھی نفاق کا غلبہ ہوا تو چہرہ مہرہ لباس حجامت سب کچھ ایسا بنا لیا یہودیوں جیسا نصرانیوں جیسا اپنا لیا میرے بھائیو یہ سعادت مندی نہیں ہے یہ کامیابی نہیں ہے یہ نجات والی زندگی نہیں ہے بلکہ یہ تو قیامت کی نشانی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا بادروا بالاعمال فتنا قطعت اللیل مظلم آپ نے فرمایا تھا ادھیری سیاہ رات کے ٹکڑوں کی رونما ہونے والے فتنوں سے پہلے عمل کر لو آپ نے فرمایا فتنے ظاہر ہونے سے پہلے نیک عمل کر لو کیونکہ اس وقت لوگوں کا حال یہ ہوگا یصبح الرجل مومنا ویمسی کافرا صبح آدمی مومن ہوگا شام
को काफिर हो जाएगा, शाम को मोमिन होगा, सुबह काफिर हो जाएगा। मेरे भाइयों, आज हमारे मौशरे में ऐसे लोगों की अक्सरियत है। आज हमारे समाज और सोसाइटी में ज्यादातर लोग ऐसे पाए जाते हैं, दिल में आया तो नमाज पढ़ ली, दिल में नहीं आया तो नमाज छोड़ दी, कभी दीन को अपना लिया कभी बेदीन हो गया। ये कामयाबी नहीं है मेरे भाइयों। कामयाबी क्या है? आओ मैं तुम्हें बताता हूं कामयाबी क्या है। कामयाबी यह है कि इंसान की पूरी जिंदगी दीन के मुताबिक हो जाए, इंसान की शक्ल सूरत, उसका वसा तथा अखलाक किरदार, तजारत सनत सब दीन के मुताबिक हो जाए और मरते दम तक दीन पर कायम रहे। चाहे जितनी बड़ी मुसीबतें आ जाए, चाहे मुसीबतों का पहाड़ सामने आकर के खड़ा हो जाए, फिर भी वो इस्लाम पर कायम रहे, दीन पर कायम रहे, इसी को इस्तेकामत दीन कहते हैं। मेरे भाइयों, आओ मैं मुस्लिम शरीफ की रिवायत सुनाऊं। सुफयान बिन अब्दुल्ला सख्फी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल से कहा कि आप इस्लाम के बारे में ऐसी जामे बात बता दीजिए अल्लाह के रसूल कि आपके बाद फिर मुझे किसी से पूछने की जरूरत ना पड़े। आपने फरमाया कुल आमंतु बिल्लाहि सुम्म इस्तकिम, कि तू इकरार कर ले कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया, फिर उसी पर इस्तेकामत अख्तियार कर ले। मेरे भाइयों, जब बंदा ये कह दिया कि मेरा रब अल्लाह है, तो अब अल्लाह का हर हुक्म उसके लिए वाजिबुत तन्फीस, वाजिबुत तामील, वाजिबुत इताअत हो गया, वरना इस्तेकामत का रज़ीतु बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मदिर रसूला। जब बंदा ये कह दे कि मैं अल्लाह से खुश हो गया, मैं अल्लाह से राजी हो गया, जब उसका दिल राजी हो गया कि मेरा अल्लाह रब है, मेरा इस्लाम दीन है, मोहम्मद मेरे रसूल है, जब ये कैफियत उसके अंदर पैदा हो गई, तो अब अल्लाह का, मोहम्मद का, रसूल का, कुरान का हर फरमान से मानना लाजिम और जरूरी हो गया, कोई भी हुक्म उसे पसे पुश्त नहीं डाल सकता है। इसी को इस्तेकामत कहते हैं और इसी को इताअत कहते हैं। मेरे भाइयों, इस्लाम की कदर पूछनी है तो उनसे पूछिए जिन्होंने इस्लाम की खातिर अपनी जानें कुर्बान दी, जिन्होंने अपने बाल बच्चों को छोड़ा, जिन्होंने अपनी अहले आयाल को छोड़ दिया, जिन्होंने अपनी प्रॉपर्टियां छोड़ दी। आओ मैं आप लोगों को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक वाकया सुनाऊं। मूसा अलैहिस्सलाम को मेरे भाइयों अल्लाह ताला ने मौजजा के तौर पर एक लाठी दिया था। उस लाठी को जब मूसा अलैहिस्सलाम जमीन पर डालते तो वह अजदहा सांप बन जाया करता था, इसलिए फिरौन और फिरौन के जो जादूगर थे वो सब मूसा को जादूगर ही समझते थे कि ये जादूगर है। और जो जादूगर मेरे भाइयों मुकाबले में आए थे मूसा के, वो समझते थे कि हम इससे जीत जाएंगे। बादशाह से कहा था कि बादशाह, जब हम मूसा से जीत जाएंगे तो हमें तुम क्या इनाम दोगे। मेरे भाइयों, इनाम के लालच में आए थे, लेकिन मेरे भाइयों जब उन लोगों ने पहचान लिया, जादूगरों ने दलाई से पहचान लिया कि मूसा अलैहिस्सलाम जादूगर नहीं है, ये तो अल्लाह के नबी है, तो फौरन अल्लाह पर ईमान ले आए। फिर उनको मालूम पड़ा कि जादूगर ईमान ले आए। कहा, अरे जादूगरों, तुम लोगों ने मेरी इजाजत के बगैर ईमान ले आए, सुन लो तुम्हारा क्या हाल होगा। मैं तमाम लोगों के हाथ पांव उल्टे सीधे कटवा करके खजूर के तनों में सूली पे लटका दूंगा। जादूगरों ने कहा कि बादशाह, अब ये नामुमकिन है कि हम तुझे तरजीह दें, हमने दलाई से पहचान लिया है कि मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी है और हमने मूसा के रब पर ईमान ले आया है, अब तुझे जो बनाए कर ले, हम तेरी धमकियों से डरने वाले नहीं हैं, तू सूली पे चढ़ा दे। मेरे भाइयों, जरा गौर करो, जब तक जादूगरों के दिलों में ईमान नहीं था तब तक उन्हें लालच भी था, फिरौन का खौफ भी था, लेकिन जब जादूगरों के दिलों में ईमान पैदा हो गया तो ना अब लालच रहा,
ना फिरौन का खौफ रहा, ना फिरौन की धमकियों का खौफ रहा। इसीलिए मेरे भाइयों, इन जादूगरों की इस्तेकामत को ता कयामत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लोगों के लिए नमूना बना दिया है। हाजरीन जुमा, मेरे भाइयों, ये दीन जो हमें मिला है, ये इस्लाम जो हमें मिला है, ये हमारे बाप दादाओं ने हमें दिया है। इसलिए हम इसकी कदर नहीं करते हैं, इसलिए हम इसकी कदर मंजिलत नहीं जानते हैं। जैसे एक बाप बड़ी मेहनत करके दौलत जमा करता है, खून पसीना एक करके दौलत इकट्ठा करता है, प्रॉपर्टी बनाता है, तो उसके बच्चों की नजरों में उसके बाप की बनाई हुई प्रॉपर्टी की कोई अहमियत नहीं होती है। इसी तरह मेरे भाई, ये दीन हमें मिला है, हमारे बाप दादाओं ने दिया है, इसलिए हम इस दीन की अहमियत नहीं समझते हैं। मेरे भाइयों, हमारे असलाफ, हमारे सहाबे किराम इस दीन के लिए कितनी कितनी मुसीबतें उठाई हैं, कितनी तकलीफें झेली हैं मेरे भाइयों। और एक सहाबी का वाकया मैं आपको सुनाऊं, जिनका नाम अब्दुल्ला जुलबजादैन है, इनका पुराना नाम अब्दुल उज्जा था। अब्दुल उज्जा अपने चचा की गुलामी कर रहा था, भेड़ बकरियों को मक्का के जंगलों में चराता था। सहाबे किराम का भी महबूब मशगला भेड़ बकरियां चराना था। सहाबे किराम भी उसी मक्का के जंगल में भेड़ बकरियां चराने जाया करते थे, लेकिन उनकी जुबानों में कुरान मजीद की तिलावत हुआ करती थी। सहाबे किराम कुरान गुनगुनाया करते थे, अब्दुल उज्जा के कानों में सहाबे किराम की तिलावत की आवाज पहुंचती है। कुरान ने अब्दुल उज्जा के दिल में अपना घर बना लिया। एक दिन ऐसा हुआ कि अब्दुल उज्जा उसी जंगल में सहाबे किराम के हाथों पे ईमान ले आया। जब मुसलमान हो गया तो उसके अंदर तड़प पैदा हुई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में मौजूद है। कहा, मैं रसूल से मिलना चाहता हूं। मेरे भाइयों, वो जंगल से अपने चचा के घर पे आता है, कहता है, चचा मैं मदीना जाना चाहता हूं। चचा कहता है, क्या बात है, क्यों जाना चाहते हो? कहा, चचा अब मैं ईमान ला चुका हूं, मैं मोहम्मद के दीन को अख्तियार कर लिया हूं। कहा, अच्छा तुम ये क्या कह रहे हो? कहा, चचा जान मैं पूरे होशो हवास में कह रहा हूं कि मैं अल्लाह पर ईमान ला चुका हूं, मैं मोहम्मद के दीन को अख्तियार कर चुका हूं। कहा, भतीजे सुन ले, ये तेरे जिस्म पर जितने लिबास है वो सब मेरे हैं, सब छीन लूंगा। अब्दुल उज्जा कहता है कि चचा जान खुशी खुशी तुम ले सकते हो, लेकिन मैं अपने दीन से नहीं फिर सकता हूं। मेरे भाइयों, चचा कहता है, ओ अब्दुल उज्जा, अपने पहले इमामा को तो उतार, जो तेरे सर पर इमामा बना हो उसको उतार दे। वो उतार करके फेंक देता है। फिर कहता है, अब्दुल उज्जा जो कमीज पहना तू कमीज भी उतार दे। फिर कहता है, जो लुंगी तू पहनी हो लुंगी भी उतार दे। मेरे भाइयों, जब लुंगी की बारी आती है, अब्दुल उज्जा कहता है कि मेरे चचा, थोड़ी देर के लिए तू मुझे मोहलत दे दे, मैं अपने घर पे जाऊं और कपड़ा ले लूं, फिर आकर के तेरी लुंगी वापस कर दूंगा। चचा कहता है, ठीक है, लेकिन एक शर्त है, इतनी देर के लिए तू मोहम्मद को बुरा भला कह दे और मोहम्मद के रब पर जो तू ईमान लाया है उस ईमान को तू छोड़ दे। अब्दुल उज्जा कहता है, अरे चचा ये नहीं हो सकता है, मैं रास्ते में जाऊं कहीं मेरी मौत हो जाए और मैं कुफर की हालत में मर जाऊं, ये नहीं हो सकता है। चचा ने कहा, तब लुंगी भी उतार। मेरे भाइयों, लुंगी भी उतार देते हैं, भेड़ बकरियों की तरह हो जाते हैं, जानवरों की तरह हो जाते हैं, एकदम नंगा हो जाते हैं। मेरे दोस्तों, अब्दुल उज्जा कहता है, अरे चचा अब मैं तेरी गुलामी से आजाद हो चुका हूं। घर से बाहर निकलते हैं, रास्ते में लोगों की नजरें पड़ती है, लोगों ने पूछा, ओ अब्दुल उज्जा ये तेरी हालत किसने बनाई है? किसी को कुछ नहीं कहते हैं कि मेरे चचा ने मेरी हालत बनाई है। जवाब क्या देते मेरे भाइयों, सुनो, कहते हैं, अनाम मोमिन अलान, अनाम मोमिन अलान, ओ लोगो अब मैं मुसलमान हो गया हूं,
मेरे भाइयों, सारी चीजें कुर्बानियां देने के बाद कह रहे हैं कि अब मैं मोमिन हो गया हूं, अब मैं मुसलमान हो गया हूं। बरहना हालत में, नंगे हालत में मां के दरवाजे पे पहुंचते हैं, मां को आवाज देते हैं, मां पूछती है कौन, कहते हैं तेरा बेटा अब्दुलुस्सा। मां दौड़ती हुई आती है, दरवाजा खोलती है, नजर पड़ती है, फौरन नजर को घुमा लेती है, आंखें बंद कर लेती है, कहती है ओ बेटे तेरी हालत ये किसने बनाई है। कहा तेरे देवर ने बनाई है। कहा क्यों? कहा मैं मोहम्मद के दीन को अपना लिया है, अल्लाह पर मैं ईमान ला चुका हूं। मेरे भाइयों, मां कहती इसका मतलब तू भी बददीन हो चुका है। फौरन अपने घर के दरवाजे को बंद कर लेती है और कहती है जा, तू निकल जा मेरे घर से, इस घर के दरवाजे भी तेरे लिए बंद हो चुके हैं, तू बददीन हो चुका है, मेरी नजरों से तू दूर हो जा। मेरे भाइयों, अब्दुलुस्सा कहते ओ मेरी मां, मैं तुझसे प्रॉपर्टी मांगने नहीं आया हूं, मैं तेरे घर में हिस्सा मांगने नहीं आया हूं, मेरे और भाई है, तू ये प्रॉपर्टी उनको दे देना, उन्हें मुबारक हो, लेकिन ऐ मेरी मां मैं नंगा हूं, तू मुझे एक कपड़ा दे दे ताकि मैं अपने सतर को ढांप सकूं। मेरे भाइयों, मां घर के दरवाजे के ऊपर से एक कंबल उठा करके फेंकती है, उस कंबल को अब्दुलुस्सा दो टुकड़े करता है, एक टुकड़े को लुंगी बना लेता है और एक टुकड़ा कंधे पर रख करके मक्का से मदीना की तरफ पैदल ही निकल जाता है, नबी से मिलने के लिए, रसूल की मोहब्बत है दिल में। मेरे भाइयों, पैदल ही निकल जाता है, पैदल चलते चलते जहां थक जाता वहीं पर आधे कंबल को बिछा लेता, फिर उसी पर सो जाता, उठता फिर पैदल चलने लगता। चलते चलते मेरे भाइयों मदीना के अंदर पहुंच गया। सुबह फजर की नमाज हुई, नमाज के बाद अल्लाह के रसूल की नजर पड़ती है, कहते हो अब्दुलुस्सा कहां आए हो, क्या बात है? कहा अल्लाह के रसूल मैं आप पर ईमान ला चुका हूं, अल्लाह पर मैं ईमान ला चुका हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अच्छा तुम मोमिन हो गए हो, तुम इस्लाम ले आए हो, ठीक है, आज के बाद से ऐ अब्दुलुस्सा तुम्हारा नाम अब्दुल्ला जुल्बजादैन है। मेरे भाइयों, अब्दुल्ला जुल्बजादैन अपनी पूरी दास्तान सुनाते हैं, कहला के रसूल मेरे चचा ने मेरा ये छीना, मेरा वो छीना, मेरी माँ ने मुझे अपने घर से बेदखल कर दिया। अल्लाह के रसूल ने कहा ओ अब्दुल्ला, ऐ अब्दुल्ला तेरे चचा ने ये छीना वो छीना, तेरी माँ ने घर से बेदखल कर दिया, लेकिन ये तो बहुत ही सस्ता सौदा है, कोई महंगा सौदा नहीं है, तूने अपने ईमान को बचा लिया तो उसके मुकाबले में, ईमान के मुकाबले में सारी चीजें सस्ती है, कोई महंगा सौदा नहीं है। आदरणीय जुमा, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि ऐ अब्दुल्ला तुम इसी मस्जिद में रहो, यहीं पर खाओ पियो, यहीं पर रहो, यहीं पर तुम पढ़ो। अब्दुलुस्सा कुरान मजीद की तिलावत करना सीखना शुरू कर देते हैं। मेरे भाइयों, एक दिन ऊंची आवाज में कुरान पढ़ रहे थे, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला वो मस्जिद में दाखिल होते डांटती हुई कहे अब्दुल्ला इतनी ऊंची आवाज में तुम कुरान पढ़ रहे हो, नमाजियों को डिस्टर्ब कर रहे हो। मेरे भाइयों, हुजरे आयशा से आवाज आती है ओ उमर तुम उसे डांटो नहीं, उसको पढ़ने दो, जैसा वो पढ़ना चाहता है पढ़ने दो, उसने अल्लाह की खातिर सब कुछ अपना छोड़ करके आया है। मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल फौरन उमर को डांटते हैं, इतनी मोहब्बत है अब्दुल्ला जुल्बजादैन से। और आगे सुनो मेरे भाइयों, एक दिन जंग का ऐलान होता है, जुल्बजादैन नबी के पास आते हैं, अल्लाह के रसूल मैं भी जंग में शिरकत करना चाहता हूँ, मेरी ख्वाहिश है कि मैं जंग में जाऊं और काफिरों से लड़ते लड़ते शहीद हो जाऊं। अल्लाह के रसूल कहते हैं ठीक है। उसने कहा कि अल्लाह के रसूल मेरे लिए दुआ कर दीजिए, मुझे शहादत नसीब हो। अल्लाह के रसूल इसके दाहिने हाथ को पकड़ते ऊपर उठाते, अल्लाह के रसूल अपनी नजरें आसमान की तरफ कर लेते, कहते अल्लाह जुल्बजादैन को खून को मैं काफिरों के ऊपर हराम कर दिया हूं। जुल्बजादैन कहते अल्लाह के रसूल ये क्या आप कह रहे, मैं शहादत की तमन्ना कर रहा हूं, आप ही क्या दुआ कर रहे। अल्लाह के रसूल कहते हैं अय अब्दुल्ला जुल्बजादैन तुम किसी भी हालत में मरो तुम शहीद ही कहलाए जाओगी। मेरे भाइयों, जंग का ऐलान होता है, एक काफिला निकल चुका था, दूसरे काफिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं,
आपके साथ में अबू बकर है, उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु है, हजरत बिलाल है, हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद है, हजरत अब्दुल्लाह बिन मज़ाहिर है। निकल पड़ते हैं, चलते चलते रास्ते में जंगल पड़ता है, उसी जंगल में अब्दुल्लाह बिन मज़ाहिर को बुखार आ जाता है और वो बुखार इतनी शिद्दत अख्तियार कर जाता है कि मेरे भाइयों उसी बुखार की वजह से वहीं पर वो इंतकाल कर जाते हैं। अल्लाह के रसूल कहते हैं, अरे मेरे साथियों, इनके लिए यहीं पर कब्र खोदी जाए और यहीं पर इन्हें दफन कर दिया जाए। कब्र खोदी जाती है, मेरे भाइयों अंधेरी रात है, अल्लाह के रसूल कब्र में उतर जाते हैं। हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लालटेन से रोशनी दिखला रहे हैं, चराग से रोशनी दिखला रहे हैं। हजरत अबू बकर उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ में, इनके हाथों में हजरत अब्दुल्लाह बिन मज़ाहिर की जिस्म है, उनकी लाश उनके हाथों में है। अल्लाह के रसूल कब्र में से अपने हाथ को फैलाते हैं कि तुम लोग दो मुझे। मेरे भाइयों इत्तेफाक से इन दोनों के हाथ से उनकी लाश छोड़ जाती है। अल्लाह के रसूल अपने हाथों में ले लेते हैं और फटकारते हुए कहते हैं, अरे अबू बकर, अरे उमर, अतबन नखीकुमा, अतबन नखीकुमा, अरे अबू बकर उमर, तुम अपने भाई को अदब से उतारो कब्र में, अदब से एहतराम से उतारो। मेरे भाइयों अल्लाह के रसूल कब्र में उन्हें तस्वीर कर दिया जाता है, कब्र पर मिट्टी डाल दी जाती है। अब्दुल्लाह बिन मसूद बूढ़े सहाबी, उनसे कोई काम नहीं लिया जा रहा है। फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब फारिग हो गए तो कब्र वाली की तरफ इशारा करके अपनी नजरें आसमान पर करते हैं, अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ये अब्दुल्लाह ये जो मजाक है, जब मदीना आया तब भी मैं खुश था, जब मेरी मस्जिद में रहने लगा तब भी मैं खुश था, और जब ये कुरान मजीद की तिलावत करता था तब भी मैं खुश था, जब मेरे लिए मेरे साथ जंग में निकला तब भी मैं खुश था, जब जंगल में से बुखार आया तब भी मैं खुश था, अल्लाह जब ये मर गया तब भी मैं खुश था, जब मैं इसे तकफीर कर दिया तब भी मैं खुश था, अल्लाह तू भी राजी हो जा इससे, तू भी खुश हो जा। मेरे भाइयों अब्दुल्लाह बिन मसूद सहाबी रसूल है, बूढ़े हैं, जब अल्लाह के रसूल से दुआ सुनते हैं कब्र पर फौरन लेट जाते हैं और कहते हैं, अरे ज़ुल्बज़ादैन तू कितना खुश नसीब है, काश तेरी जगह पर मैं होता और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए दुआ करते, मेरी लाश तेरी लाश पर होती और मेरे लिए अल्लाह के रसूल दुआ करते, तो बड़ा ही खुश नसीब है। मेरे भाइयों जब इंसान के अंदर ईमान का नशा आ जाता है तो प्रॉपर्टी नहीं देखता है, वो दौलत नहीं देखता है, वो बाल बच्चों को नहीं देखता है, वो कितनी भी मुसीबतें आ जाए बरहना हालत में भी नंगा हालत में भी कहता है, अना मोमिन अलान, अना मोमिन अलान। इसको मेरे भाई इस्तेकामत कहते हैं, इस्तेकामत फिर देर इसे कहते हैं। इस्तेकामत कोई मामूली चीज नहीं है मेरे भाइयों, इस्तेकामत अख्तियार करने वालों को अल्लाह तबारक व तआला ने खुशखबरी दी अपने कलाम पाक के अंदर, इन्नल्लज़ीन क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफू वला तहज़नू वअबशिरू बिल जन्नतिल लज़ी कुंतुम तुअदून। अल्लाह ने कहा वाकई जिन लोगों ने कह दिया कि हमारा रब अल्लाह है फिर वो उसी पर कायम रहे, तो फरिश्ते उसके पास आते हुए कहते, ओ बंदे तू गम ना कर, तू खौफ ना खा, तुझे जन्नत की बशारत दी दी गई है जिसका तुम्हें वादा दिया गया है। मेरे भाइयों जो लोग दीन पर डटे रहते हैं चाहे जितनी मुसीबतें आ जाए, चाहे वो कत्ल कर दिए जाए, फरिश्ते उन्हें खुशखबरी देते हैं, अल्लाह ने उन्हें जन्नत की खुशखबरी दे दी है, उन्हें जन्नत मिलेगा। मेरे भाइयों और सहाबा को इस बात पर यकीन था कि हम दीन के लिए अपनी जान कुर्बान कर देंगे तो हमें आखिरत में जन्नत मिलेगा। मेरे भाइयों कह देना बोल देना बड़ा आसान होता है लेकिन उस पर अमल करना बड़ा मुश्किल होता है। आज हम लोगों के अंदर थोड़ी परेशानी आ जाती है, कोई मुसीबत आ जाती है तो हम दीन के अंदर हीला बहाना तलाश करना शुरू कर देते हैं। क्या यह हकीकत नहीं है मेरे भाइयों, हमारा ईमान कमजोर है। मेरे दोस्तों सहाबा तो सहाबा, सहाबिया का एक वाकया मैं आपको सुनाऊं, उनका दिल कितना मजबूत था। मेरे भाइयों हजरत जुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हा एक गुमनाम सहाबिया है। आप लोगों में से कितने लोग ऐसे होंगे जो
जानते भी होंगे जुनेरा का नाम। मेरे भाइयों, ये ऐसी सहाबियां हैं जब इस्लाम कबूल करती हैं, अब लहक को मालूम पड़ता है कि जुनेरा इस्लाम कबूल कर ली है। अपने साथियों को हुक्म देता है कि जाओ जुनेरा को पकड़ करके ले आओ। जुनेरा को पकड़ करके लाया जाता है। अबू लहब पूछता है कि तूने इस्लाम कबूल कर ली है, तूने मोहम्मद के दीन को अख्तियार कर लिया है। सुनहरा जवाब देती है, मेरे भाइयों सुनो, कहती है जब तक इस्लाम छिपा था, अब जब मालूम ही पड़ गया तो इसे छिपाने की क्या जरूरत है। कहा हाँ अबू लहब, मैं इस्लाम ले आई हूं। अबू लहब कहता तुझे पता नहीं मैं तुझे किस तरह की सजा दूंगा। सुनहरा कहती है मौत से पढ़ करके तो कोई सजा है नहीं। सुनहरा कहती है अरे अबू लहब, मौत से पढ़कर के तो कोई सजा और नहीं है, और बात है कि तू इस सजा को दर्दनाक बना सकता है। मेरे भाइयों, जुनेरा के दोनों हाथों को अबू लहब पीछे से बांध देता है, एक नोकदार नेजा लेता है, उस नेजे को आग में गर्म करता है। जब वो नेजा खूब गर्म हो जाता है, उस नोकीले नेजे को लेकर के वो सुनेरा की दोनों आंखों में डाल देता है। मेरे भाइयों, दोनों आंखों के ढेले उसके निकाल करके वो शरीर पर फेंक देता है। सुनेरा रसूलल्लाह ताला ने आसमान पर अपनी नजर उठाती है, अपने सर को उठाती है, अल्लाह से दुआ करती है, अरे अल्लाह आज तू मुझे इस नाजुक मोड़ पर मेरे कदम को साबित कदम रखना, मेरे ईमान की तू लाज रख ले, मेरे ईमान की तू हिफाजत कर ले। अल्लाह मेरे भाइयों, आग के ढेरों को जमीन पर फेंक देता है। तौहीद हो तो ऐसी तौहीद मेरे भाइयों, कहती है अल्लाह तो मेरी ईमान की हिफाजत कर, मुझे साबित कदम रख। अबू लहब कहता अभी तो नहीं मानी, अभी तो इस्लाम नहीं छोड़ी। कहा नहीं, कहा तेरी आंखों की रोशनी मैंने छीन ली। कहा अबू लहब तू झूठ बोलता है, तूने मेरी आंखों की रोशनी नहीं छीनी। कहा अच्छा, नेजा मैंने गर्म किया, नेजा मैंने तेरे आंखों में मारा, तेरे आंखों के ढेले मैंने भी डाले और रोशनी मैंने नहीं छीनी। कहा नहीं, कहा फिर कौन छीना। मेरे भाइयों सुनो, जवाब क्या देती है। ओ अबू लहब सुन, माज़हबा बसरी लल्लाह, माज़हबा बसरी लल्लाह। ओ अबू लहब, तू तो ठीक कहता है कि नेजा तूने मेरी आंखों में मारा, मेरी आंखों के ढेले लेकिन मेरी आंख की जो रोशनी गई है, माज़हब बसरी इल्लल्लाह, अल्लाह के हुक्म से रोशनी गई है। मेरे भाइयों, अबू लहब कहता है तेरे रब के हुक्म से तेरी रोशनी गई है तो तू अब अपने रब से रोशनी मांग ले। कहती है मैं अपने रब का इम्तिहान नहीं लेना चाहती हूं। कहता है मांग ले, अगर तुझे अपने रब पर इतना यकीन है तो रोशनी मांग करके दिखा। मेरे भाइयों, जुनेरा रज़ियल्लाहु ताला ने कहती है अबू लहब तो मेरे दोनों हाथों को खोल दे। दोनों हाथ खोल दिए जाते हैं। मेरे भाइयों, जुनेरा जमीन पर बैठ जाती है, अपने हाथों से अपने आंखों के ढेरों को तलाश करती है। तलाश करते करते उनके हाथों में उनकी आंखों के ढेरे आ जाते हैं। एक आग के ढेले को एक हाथ में लेती है, दूसरे ढेले को दूसरे हाथ में लेती है। फिर मेरे भाइयों, अपने दोनों हाथों को अपने आंखों पे उस ढेले को लगा करके अल्लाह से दुआ करती है, अल्लाहुम्मा अश्फी अंता शाफी, अल्लाहुम्मा अश्फी अंता शाफी। अय अल्लाह, तू ही शिफा देने वाला है, तू मुझे शिफा दे दे। अय अल्लाह, रोशनी वापस लौटा दे, नहीं तो ये लोग मेरे ईमान को मेरे दीन को झूठा साबित कर देंगे। अल्लाह तो मेरी रोशनी को वापस लौटा दे, मेरी दुआ की लाश तू रख ले। मेरे भाइयों, सुनेरा अपने हाथों को हटाती है आंख से, रोशनी आ जाती है। कहती है अबू लहब तू खड़ा है, ये तेरे चमचे खड़े हैं, तेरे हवारी मवारी खड़े हैं, ये तेरा नेजा पड़ा है, ये जो तूने आग गर्म किया था ये आग गर्म हो रही है। अबू जहल कहता है कि मोहम्मद तो खुद जादूगर था, अपने मुरीदों को भी जादूगर बना दिया।
मेरे भाइयों, आग के रोशनी जाने के बावजूद, आग के ढेरे चले जाने के बावजूद, फिर भी वो कह रही है मेरा रब अल्लाह है, मेरा रब अल्लाह है। इसको मेरे भाइयों इस्तेकामत कहते हैं। वक्त खत्म हो चुका मेरे भाइयों, और एक सहाबिया का वाक्य मेरे जहन में था लेकिन वक्त इजाजत नहीं देता है और हालात भी सही नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह हम तमाम मुसलमानों को मुसीबतों में, परेशानियों में सब्र करने की तौफीक दे और इस्तेकामत अख्तियार करने की तौफीक दे। रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।